गुड मॉर्निंग। अभी दोस्तों देखो सुबह हुई है, रात है एकदम। दोस्तों फाइनली हम फिर जैकेट पहनते हैं और अभी नहाया हुआ है। उसके बाद थोड़ा सा भगवान जी के पास मंदिर में देखते हैं, पूजा करते हैं। जय हो प्रभु। उसके बाद अब चलते हैं, थोड़ा सा ब्रेकफास्ट करेंगे। ब्रेकफास्ट होगा, पर्स लेना है। पर्स में जो है आपको एक आइडेंटिटी कार्ड डालना है। उसके बाद 2 फोटो, 1 एडमिट कार्ड, बाइक चाहिए। हाँ तो दोस्तों फाइनली जो है टाइपिंग आज जूनियर असिस्टेंट की कंप्लीट हो गई है। और इसके लिए मैं सजेशन देना चाहूँगा, जिस प्रकार कुछ बच्चे जो हैं एकदम हेजिटेशन में हैं और कभी गलतियां कर रहे हैं, तो उनको मैं एक सजेशन दूंगा। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि जब आप जाइए तो जिस प्रकार मैंने अपना एक डे का रिज्यूम बताया, कैसे कैसे करना, कैसे पहुंचना। पहुंचने के बाद वहाँ जब कीबोर्ड में जब मैं अंदर गया, और अंदर का क्योंकि वीडियो नहीं ले सकते थे, वहाँ मोबाइल अलाउ नहीं था, तो देखा गया कि जब आप जैसे ही एंट्री करते हो तो वहाँ बहुत अच्छी व्यवस्था है, अच्छे से सब लोग मैनेज करते हैं। सारे स्टाफ जो है वहाँ का बहुत अच्छा है। रजत जो आपका कॉलेज है, वुमेन कॉलेज, वहाँ का टाइपिंग चल रही है जहाँ, तो वहाँ पर आपको बढ़िया बैठने की व्यवस्था है। फिर आपको एक रूम में ले जाएंगे, वहाँ बिठा देंगे
और वहाँ जा कर के फिर आपको गाइडेंस करेंगे। फिर कुछ समय बाद वेटिंग में बिठा देंगे, बिठाने के बाद फिर जैसे एक बैच निकल जाता है, उस बैच के बाद फिर आपका बैच लगेगा। और अब जब आप लैब में जाओगे, किसी भी लैब में 1 से लेकर 9 लैब बनी हुई हैं, तो आपको लैब में जाने के पहले सारे वहाँ के जो स्टाफ है अच्छे सर कह के आपसे बात करेगा, बढ़िया से वहाँ का सब कुछ मुझे अच्छा लगा है। ठीक है, तो बहरहाल वहाँ जब आप पहुँचोगे, अब आप जैसे ही सिस्टम पे बैठोगे तो वहाँ पर सारे जो है इंस्ट्रक्शंस तो देते हैं, निर्देश आपको मिलेंगे, बट लेकिन आपको भी समझ थोड़ा दिखाना है कि हेजिटेशन ना बढ़े। ठीक है, तो हेजिटेशन ना बढ़े ऐसा भी करना है। उसके लिए आपको क्या है, पहले जैसे सिस्टम खुलेगा तो सिस्टम में देखोगे सबसे पहले उसमें आपका ऊपर पासवर्ड और आपका डेट ऑफ बर्थ करके और रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह फिल होगा। उसके नीचे एक छोटा सा पैराग्राफ दिया होगा जिस पे आप ट्रायल कर सकते हो, और ट्रायल बहुत लैंग्वेज में कर सकते हो। जो पहले तो इंग्लिश में कर लीजिए, इसके बाद आप हिंदी में करोगे तो हिंदी में कर सकते हो। और हिंदी के लिए जो आपका, यदि आप कुर्ती देव में कर रहे हो तो उसमें ऑप्शन है कुर्ती देव, और यदि आप मंगल में करना चाहते हो तो आप उसी में मंगल में कर सकते हो। और इसके लिए आपको एक की दबाना होगी जिसमें आपको शिफ्ट के साथ अल्ट दबाना होगा और आपका वहाँ पर आ जाएगा आपका, ठीक है, चेंज हो जाएगी लैंग्वेज वहाँ पर, और आप टाइप कर सकते हो। उसको आप सेट भी कर सकते हो, कितना जूम करना है, साइज़ है उसका, फॉन्ट कितना रखना है हमें। तो यदि आप करते हो तो वो पहले जब आप ट्रायल में जितना बढ़ा लोगे उतना ही आपका बाद में रियल जो टेस्ट होगा उसमें, फिर आपका रियल टेस्ट होगा। और रियल टेस्ट में जो आपका इंग्लिश का पहले होगा, जिसमें आपको, मैंने जब किया उसको इंग्लिश को, तो पहले थोड़ा मुझे भी लग रहा था क्योंकि ज़्यादा मैं अभी टाइपिंग किया नहीं हूँ, बस मेरी प्रैक्टिस 10-15 दिन की थी लगभग। और तो उसमें मैंने जो जैसे आपका किया और करने के बाद कि देखा गया कि उसमें मैंने इंग्लिश की लगभग मेरा, क्योंकि फ़ॉन्ट साइज़ मैंने थोड़ा बढ़ा ली थी, इसलिए इंग्लिश की लगभग मेरी 8 लाइन मैंने किया है, इंग्लिश में 8 लाइन किया है। और इसके बाद फिर समय मिलता है, फिर एक डेमो कर सकते हो 1 मिनट का। इसके बाद फिर हिंदी का होता है, और हिंदी जब की तो हिंदी का भी साइज़ अब ऑटोमेटिकली अपना बढ़ा आ रहा था, तो उसमें लगभग मेरी 6-6.25 लाइन की लगभग हुआ है। 6 लाइन कुछ वर्ड हुए, 4-5 वर्ड और एक्स्ट्रा। ठीक है, तो मैंने जैसे हुआ तो मुझे लगा कम हुआ, क्योंकि एक तो साइज़ बड़ी थी, फिर मैंने क्योंकि और उसमें मेरी 1-2 गलतियां भी हो गई थी, तब मैंने काउंट किया उसको, 1 मिनट चलता है तो काउंट किया मैंने, एक लाइन में 23 वर्ड थे, तो 23 वर्ड थे। बाद में जब मैंने कैलकुलेशन निकाली तो मुझे ये लगा कि हाँ मेरा हो जाएगा क्वालिफाई दोनों में, इंग्लिश और हिंदी में। तो सबसे बड़ी सजेशन मैं आपको दूंगा कि जब भी आप एग्ज़ाम में जाओ, हाई पर मत हो, ना ही टेंशन करो, ना ही हार्ट बीट बढ़े आपकी, बस एकदम पेशेंस के साथ नॉर्मली रहो, किसी से ज़्यादा डिस्कशन नहीं करो, ज़्यादा टाइपिंग के बारे में मत सोचो, बस नॉर्मली जाओ। जिसकी यदि 25-26 हिंदी में और 32-33 या 35 तक जिसकी अगर आपकी इंग्लिश में टाइपिंग घर पे निकल रही है, वो आराम से निकाल लेगा। क्योंकि मेरी 26, 25 और 27 हिंदी में रहती थी, इंग्लिश में हालांकि मेरी ज़्यादा थी, 40-42 थी, तो इंग्लिश में ज़्यादा भी निकली है। ठीक है, और फ़ॉन्ट साइज पे नहीं जाइए। आज कुछ लोग वहाँ कह रहे हैं इतनी लाइन कर दो, 3 लाइन कर दो या 4 लाइन कर दो, तो इस पे मत जाइए, वो आपके फ़ॉन्ट साइज पे डिपेंड करेगा, कितना जूम करके आ रहा है उतनी लाइन आपको लिखना है। ठीक है दोस्तों, तो मेरा इस वीडियो को बनाने का मेन मकसद यही था कि आप सब लोग जो भी 5512 की वैकेंसी में टाइपिंग दे रहे हैं, या आगे जो आपका है जो वैकेंसी जूनियर असिस्टेंट की लगी जिसका अभी एग्ज़ाम है, तो उसके लिए भी सजेशन यही है, सब लोग अभी से प्रैक्टिस चालू कर दो। सभी को ऑल द बेस्ट, थैंक यू।